हेलो दोस्तों, आई एम योगेंद्र। वेलकम टू कंप्यूटर टेक्नो। और आज जो पीसी बिल्ड में लेके आया हूँ वो है 26,000 रुपये का फुल सेटअप पीसी। इसमें आपको मॉनिटर, पीसी बिल्ड और कीबोर्ड माउस साथ में मिलता है। बट आपकी चॉइस रहती है कि आपको कीबोर्ड माउस चाहिए या ये स्पीकर चाहिए। तो आप अपने हिसाब से हमें बता सकते हैं कि आपको कीबोर्ड माउस की नीड है या फिर स्पीकर की। इन दोनों में से आपके पास एक चॉइस रहते हैं। और ये जो पीसी बिल्ड हुआ है उनका नाम है पूजा, जो कि रहने वाली है वेस्ट बंगाल की। तो चलो बताते हैं इसके बारे में कि क्या क्या कंपोनेंट हमने इसकी पूरे पीसी बिल्ड में यूज़ करे हैं। सबसे पहले जो कंपोनेंट हमारा यूज़ होता है वो होती है कैबिनेट। कैबिनेट हमने यूज़ करी है फिंगर्स की तरफ से आने वाली SG ब्रूनो। में आपको फ्रंट में एक RGB स्ट्रिप देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको कलर्स के भी मोड मिलते हैं। डिफरेंट टाइप्स के कलर मोड मिलते हैं, आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। ऊपर इसका LED स्विच होता है, यहाँ से आप डिफरेंट टाइप के कलर मोड चेंज कर सकते हैं। ठीक। और जो सेकंड कंपोनेंट हमारा यूज़ होता है वो होता है प्रोसेसर। अब प्रोसेसर मैं दिखा नहीं सकता बिकॉज प्रोसेसर जो है बॉक्स वाला नहीं लगता है, इसमें ट्रे वाला प्रोसेसर लगता है। प्रोसेसर जो लगता है वो लगता है इंटेल की तरफ से आने वाला i5 3470 3470, जिसका मॉडल नंबर है। और ये प्रोसेसर जो कि आता है 4 कोर 4 थ्रेड के साथ, 6 MB इसमें कैच मिल जाता है आपको। और इसकी जो बेस क्लॉक है वो 3.2 गीगाहर्ट्ज़ है। और जो बूस्ट करके फ्रिक्वेंसी आती है वो 3.6 गीगाहर्ट्ज़ तक ये सपोर्ट करता है। अब जो नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा यूज़ हुआ है वो हुआ है RX की तरफ से आने वाली 8GB DDR3 1600 मेगाहर्ट्ज़ की रैम, जो कि आती है आपकी 3 इयर्स वारंटी के साथ। और कंपनी की तरफ से ये वारंटी आपको प्रोवाइड होती है, 3 इयर्स की वारंटी आपको इसमें मिलती है। अब जो नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा यूज़ हुआ है वो हुआ है मदरबोर्ड। अब मदरबोर्ड जो हमारा यूज़ हुआ है वो जेब्रोनिक्स की तरफ से आने वाला S61 मदरबोर्ड यूज़ हुआ है। इसमें भी आपको 2 साल की वारंटी मिलती है, जो कि कंपनी की तरफ से आपको वारंटी मिलती है। इसमें 2 रैम स्लॉट मिलते हैं इसमें। और जो हम इसमें रैम लगा रहे हैं वो 1 रैम स्लॉट में ही 8GB की रैम लगा रहे हैं। तो आप इन फ्यूचर इसमें 8GB की और एक्स्ट्रा रैम लगा के अपग्रेड कर सकते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट यूज़ हुआ है वो हुआ है गेमर चॉइस की तरफ से आने वाली SSD 128GB की SSD। इसमें भी आपको 3 इयर्स की वारंटी मिलती है। तो एक चीज़ आपको मैं बता देता हूँ कि सब कंपोनेंट्स की अलग अलग डिफरेंट वारंटी होती है। किसी की ये नहीं है कि इसकी 3 साल की वारंटी है तो सभी की 3 साल की वारंटी होगी। कंपनी से जो वारंटी मिलेगी वही हम भी आपको वारंटी देंगे। गेमर चॉइस की तरफ से जो आने वाली SSD है 128GB, इसकी भी आपको कंपनी की तरफ से 3 इयर्स की वारंटी मिलती है। और इसकी जो है परफॉर्मेंस बताऊँ तो उस हिसाब से अप टू इसमें रीड स्पीड है 550 MB पर सेकेंड की स्पीड ये करता है। और राइट स्पीड जो है इसकी वो 450 MB पर सेकेंड की स्पीड है। ठीक है। अब जो नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा यूज़ हुआ है वो हुआ है हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव इसमें क्या कितनी स्टोरेज यूज़ की है, सेकेंडरी स्टोरेज। अब जो सेकेंडरी स्टोरेज हमने यूज़ किया है वो कंसिस्टेंट की तरफ से आने वाली 500GB की हार्ड डिस्क। इसमें भी आपको 2 इयर्स की वारंटी मिलती है, ठीक है, जो कंपनी की तरफ से मिलती है। एंड अब जो हमारा अगला कंपोनेंट यूज़ हुआ है वो हुआ है Asus की तरफ से आने वाला GT 730 2GB ग्राफिक कार्ड, जो कि DDR5 का ग्राफिक कार्ड होता है। अब सबसे मेन चीज़ मॉनिटर जो हमारा यूज़ हुआ है इसमें वो इंटेक्स की तरफ से आने वाला 19 इंच का फुल LED मॉनिटर है, फुल HD मॉनिटर है। इसकी जो पिक्सल्स हैं वो 1280 और 1024 के पिक्सल्स होते हैं। एंटी ग्लेयर है, इसमें आपको 2 पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, HDMI और VGA दोनों पोर्ट का ये सपोर्ट करता है। अब जो स्पीकर के बारे में अब मैं आपको बताता हूँ। इस स्पीकर में ट्विस्ट क्या है। ये जेब्रोनिक्स की तरफ से आने वाला स्पीकर है, जो कि है जेब्रोनिक्स, जिसका मॉडल नंबर है जेब्रोनिक्स वंडर बार, जिसका मॉडल नंबर है जेब्रोनिक्स वंडर बार 10। अब इसमें आपको RGB यहाँ पे आपको RGB देखने को मिली जाती है, ठीक है। और साउंड क्वालिटी भी बेस्ट है, मतलब आप कमरे पे लगा लोगे ना तो आपको ज़रूरत नहीं है होम थिएटर की, इतनी मस्त इसकी साउंड क्वालिटी है। अब इसमें ट्विस्ट क्या है, इसमें आप इसको अटैच करके
या यहाँ से अटैच करके इसको साउंड बार की तरह भी यूज़ कर सकते हैं अपनी एलईडी के सामने रख के। अब या आपको अलग अलग सिंगल यूज़ करने हैं तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको ये स्लाइड करना है बैक एंड ये 2 यूज़ होने लायक हो जाएंगे। अब इसमें आप, मैंने पहले भी बताया था जैसे कि आपको इसमें चॉइस रहती है। अगर आपको स्पीकर नहीं चाहिए उसके बदले में आपको गेमिंग कीबोर्ड माउस मिल सकता है, जो एंटी स्पोर्ट्स का भी हो सकता है, जेब्रॉनिक्स का जेब ट्रांसफॉर्मर भी हो सकता है। वो एग्जैक्टली स्टॉक के ऊपर डिपेंड रहता है कि हमारे पास उस टाइम पे कौन सा स्टॉक है, तो उसी हिसाब से हम आपको बिल्ड करके भेजेंगे। और इस बिल्ड को बाय करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा हमारी वेबसाइट का, आप वहाँ से डायरेक्ट जाके बाय कर सकते हैं। और इस पीसी का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहाँ से डायरेक्ट जाके बाय कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों लिंक मिल जाएंगे। और नए पीसी बिल्ड हम ऐसे ही लेके आएंगे। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर भी हमसे कॉन्टैक्ट करके अपना पीसी बाय कर सकते हैं। और पैन इंडिया हम शिपिंग करते हैं, तो ऑल इंडिया शिपिंग अवेलेबल है। और आपको 2 ऑप्शंस, पेमेंट मोड के 2 ऑप्शंस मिलते हैं। या तो आप पार्सल सीओडी पे बाय कर सकते हैं या आप ईएमआई पे बाय कर सकते हैं। ईएमआई पे बाय करने की एक कंडीशन रहती है, ईएमआई पे आप डायरेक्टली बाय कर सकते हैं, जो कि आपको 3 मंथ से लेके 24 मंथ तक की आपको इजीली ईएमआई मिल जाती है। आपको अब ईएमआई पे बाय करने के लिए आपको क्रेडिट कार्ड यूज़ करना पड़ेगा, अदरवाइज सिर्फ एचडीएफसी बैंक का ही डेबिट कार्ड से आप ईएमआई पे ले सकते हैं, और अदर बैंक से आप ईएमआई पे डेबिट कार्ड पे नहीं ले सकते। बट क्रेडिट कार्ड पे आप सभी बैंकों से ईएमआई पे ले सकते हैं। और जो सेकंड हमारा ऑप्शन रहता है पार्सल सीओडी का, उसमें आपको 10% एडवांस पे करना पड़ता है एज अ बुकिंग अमाउंट। और जो रिमेनिंग अमाउंट आपका अमाउंट बचता है 10% देने के बाद जो अमाउंट बचता है वो आपको डिलीवरी के वक्त पे करना पड़ता है। तो ये 2 ऑप्शन हमारे पास रहते हैं। और फुल सिक्योर पेमेंट होती है, आप बेफिक्र रहिए, आपकी पेमेंट में कोई भी गड़बड़ नहीं होगी। आप जो पेमेंट हमें पे करेंगे 10% एडवांस, तो वो उतना लेस होके आपको बिल में मिलेगा। तो आपको जो डिलीवरी के वक्त पे अमाउंट पे करना पड़ेगा वो सिर्फ बचा हुआ अमाउंट ही पे करना पड़ेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में और एक नया पीसी बिल्ड लेके। और आई होप इसको ज़रूर आप ट्राई करिएगा। 26,000 में ये फुल पीसी बिल्ड सेटअप है। और मैं फिर से एक बार कहना चाह रहा हूँ कि आप इस स्पीकर की जगह आप कीबोर्ड माउस भी ले सकते हैं। अगर आपको स्पीकर नहीं चाहिए, आपने बोला कि सर हम पे स्पीकर ऑलरेडी है या हमें स्पीकर नहीं चाहिए, हमें कीबोर्ड माउस चाहिए, तो आपको गेमिंग RGB कीबोर्ड माउस मिलेगा। ये हमारे कस्टमर की डिमांड थी कि उनको कीबोर्ड माउस की नीड नहीं थी, उनको RGB स्पीकर चाहिए थे, इसलिए हमने स्पीकर उनको दिए। तो आप पे भी ऑप्शन रहता है कि आपको स्पीकर चाहिए या आपको कीबोर्ड माउस चाहिए, तो वो आपके ऊपर डिपेंड होता है कि आपको क्या चाहिए, आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। तो पीसी बिल्ड की हमने आपको सभी चीज़ें बता दी है। और मॉनिटर जो है इसका इंटेक्स का है, इसकी भी आपको वारंटी सर्विस सेंटर से ही मिलती है। इस पीसी बिल्ड का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप ज़रूर जाके वहाँ पे एक बार चेक कर लीजिए। और हमारी वेबसाइट का लिंक भी आपको वहीं पे मिल जाएगा, तो आप ट्राई करिए। और भी तरह तरह के पीसी बिल्ड आपको देखने को मिल जाएंगे, आप अपने हिसाब से पसंद करके बाय कर लीजिए। और कुछ भी इंक्वायरी करनी हो तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके हमसे बात कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और एक और नया पीसी बिल्ड लेके।